Now, let's proceed with the next situation. Here I am trying to explain you about angle of repose and angle of incline. This is an incline at an angle of phi with horizontal. This is a rough inclined plane, and over this rough inclined plane we have got a block placed, and this block is having mass m. We have got a block of mass m placed over this rough inclined plane, and coefficient of friction between block and rough inclined plane is mu. Mu is coefficient of friction. Now, first of all, this angle phi is greater than theta, that is angle of repose or the angle of incline, then what would be the acceleration of the block? If phi is greater than theta or greater than alpha, that is angle of repose or angle of incline, then acceleration of block over the incline. What is acceleration of block over the incline? Now this is the situation. Now, सबसे पहली बात, if this phi is just equal to alpha, if phi is equal to alpha, block would just start moving with zero acceleration. Block just start moving with acceleration zero. While if, आगे हम देखेंगे, if phi is less than alpha, यदि यह phi less than alpha हो, this block would never move over incline. Block never move over the incline. यह block इस incline पर move करेगा ही नहीं. यह block incline plane पर move तभी करेगा if this angle is greater than alpha. If this angle is greater than repose. और यदि यह angle greater than repose है और यह block इस incline पर move करता है, तो मूव करते समय इसका एक्सीलरेशन क्या होगा, यह हमसे पूछा गया. देखिए अब हम समझाते हैं. वंस अगेन आई ड्रॉ फ्री बॉडी डायग्राम. इन ऑर्डर टू ड्रॉ फ्री बॉडी डायग्राम आई विल रिप्रेजेंट ऑल द एक्सटर्नल फोर्सेस. एक एक्सटर्नल फोर्स, इट्स ग्रेविटेशनल फोर्स एंड इट वुड एक्ट इन वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन लाइक दिस. mg, दिस इज ग्रेविटेशनल फोर्स एंड इट वुड एक्ट इन वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन लाइक दिस. एंड अनदर एक्सटर्नल फोर्स इज नॉर्मल रिएक्शन एक्सर्टेड बाय द इंक्लाइन प्लेन एंड इट वुड बी परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन. दिस इन दिस सिचुएशन नॉर्मल रिएक्शन वुड एक्ट इन दिस डायरेक्शन. This is the normal reaction.
this is the direction, it will have some magnitude, and mg will be in this direction. Hum trigonometry se ya basic geometry laga kar yaha baat samajh jayenge ki yaha angle phi hoga mg ka. Beside it, is there any other external force? Yes, there is one more external force. Since it's a rough inclined plane, hence this rough inclined plane would offer frictional force. Yaha rough inclined plane frictional force offer karega. This block would accelerate in this direction, down the inclined plane. The acceleration of the block is down the inclined plane in this direction. It's A. Since this block is moving in this direction, against the motion of the block, inclined plane would offer frictional force on the block against this motion, and this frictional force would be maximum frictional force. It would be equal to mu into n. Is jagah par jo frictional force lagega block ke upar, maximum frictional force would act, kyunki यह मूव कर रहा है, काइनेटिक फ्रिक्शन वुड एक्ट, एंड मैक्सिमम काइनेटिक फ्रिक्शन इज म्यू इनटू एन. हियर म्यू इज द कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन. म्यू इज द कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन. अब दिस इज द कंप्लीट फ्री बॉडी डायग्राम. नाउ आई नीड टू फ्रेम द इक्वेशंस, आई नीड टू राइट द आंसर. इक्वेशन बनाने के लिए हमें कोऑर्डिनेट एक्सिस चूज करना है और दो परपेंडिकुलर कोऑर्डिनेट एक्सिस के अलावा इक्वेशन बनाना है. हम कहते हैं एक कोऑर्डिनेट एक्सिस तो परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन प्लेन होगी और दूसरी कोऑर्डिनेट एक्सिस अलोंग द इंक्लाइन प्लेन. हमें नॉर्मल रिएक्शन को रिजॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि यह परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन प्लेन है. हमें फ्रिक्शन फोर्स के साथ कोई छेड़छाड़ करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि यह अलोंग द इंक्लाइन प्लेन. हम कोऑर्डिनेट एक्सिस इंक्लाइन प्लेन के परपेंडिकुलर और इंक्लाइन प्लेन के अलोंग लेना चाहते हैं. इस सिचुएशन में ये जो एमजी फोर्स है, एमजी फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स, दिस नाइदर अलोंग द इंक्लाइन नॉर परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन, विल रिजॉल्व दिस ग्रेविटेशनल फोर्स इन टू परपेंडिकुलर डायरेक्शन अलोंग द टू चोजन कोऑर्डिनेट एक्सिस. हम एक और बार इस फ्री बॉडी डायग्राम को रीड्रॉ कर रहे हैं. इस बार हम एमजी को रिजॉल्व करके ही दिखाएंगे. यह ब्लॉक, इस ब्लॉक के ऊपर लगने वाला नॉर्मल रिएक्शन और यह फ्रिक्शनल फोर्स, इनको हमने कोई छेड़छाड़ नहीं करा. मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, दैट इज म्यू इनटू एन, और हम एमजी को अब रिजॉल्व करके दिखा रहे हैं. एमजी का एक कंपोनेंट अलोंग द इंक्लाइन प्लेन और एक कंपोनेंट परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन प्लेन. इस तरह से हमने एमजी को रिजॉल्व करके दिखाया. दिस इज एमजी कॉस फाइ एंड दिस इज एमजी साइन फाइ. इस तरीके से हमने इसे रिजॉल्व करके दिखा दिया. अब आप देखिए, हम कहते हैं नॉर्मल रिएक्शन इज इक्वल टू एम जी कॉस फाइ. यह लिखा जा सकेगा, नॉर्मल रिएक्शन इक्वल टू एम जी कॉस फाइ. और जो मैक्सिमम अवेलेबल फ्रिक्शनल फोर्स है जो वहां पर एक्ट कर रहा है, दैट इज म्यू इंटू एन, और एन की जगह पर मैं यह लिख दूंगा म्यू इंटू एम जी कॉस फाइ. और हम कहते हैं ड्रैगिंग फोर्स इज एमजी साइन फाइ. इस एमजी साइन फाइ की वजह से यह ब्लॉक इंक्लाइन प्लेन के नीचे की तरफ ए एक्सीलरेशन से आ रहा है. दिस एमजी साइन फाइ इज द ड्रैगिंग फोर्स. यह एमजी साइन फाइ ही इस ब्लॉक को नीचे की तरफ ड्रैग कर रहा है, नीचे की तरफ एक्सीलरेट कर रहा है. इसकी वजह से यह एक्सीलरेट हो रहा है, जबकि फ्रिक्शनल फोर्स उसको अपोज कर रहा है. हम कहेंगे एमजी साइन फाइ माइनस एफ आर मैक्स इज
the net accelerating force, this must be equal to mass of block into acceleration of the block.